Kannauj, the perfume capital of India, and erstwhile Samajwadi Party bastion, is heading for a close contest between the BJP and the Samajwadi Party. SP Chief Akhilesh Yadav's name has now been confirmed as the candidate from Kannauj. But this came after 2 days of suspense and speculations, because earlier SP had announced Akhilesh's nephew Tej Pratap Singh Yadav as the candidate for Kannauj. Now, RLD Chief Jayant Chaudhary has reacted to this. He has basically hit out at Akhilesh Yadav, and he said that it appears that the party is completely confused. So former ally there hitting out at Akhilesh Yadav over his nomination now from Kannauj, saying confusion galore in Akhilesh's party. Even Akhilesh doesn't know his candidate. Let's listen in to Jayant Chaudhary. उनके यहाँ कंफ्यूजन है, कौन उतरेगा और कौन लड़ेगा और किसका नामांकन होगा, किसको सिंबल मिलेगा, किसी को मालूम ही नहीं, उन्हें खुद नहीं मालूम। अभी फिर चर्चा चल रही है कि खुद लड़ेंगे। My colleague Samar Srivastava is now joining us for more on this. Jayant Chaudhary, they're hitting out at Akhilesh Yadav, saying that there seems to be a lot of confusion within the Samajwadi Party. They don't seem to be able to decide on candidates. The latest, of course, being Kannauj itself. Just a few days ago, they announced that Tej Pratap Singh Yadav will be contesting, and now it appears that Akhilesh Yadav will be contesting from Kannauj. What led to this change of mind, Samar? Well, exactly, Paulumi, there was a bit of confusion about the candidature from Kannauj. Earlier it was Tej Pratap, and that's what Jayant is alleging, that the party have no idea what's happening. But currently everything is sorted in Samajwadi Party. We are present in Kannauj at Samajwadi Party office. You can clearly see the drums out here. They are celebrating the candidature of National President of SP, Akhilesh Yadav. The balloons are out here on the entrance of this particular party office. Even the flags of Samajwadi Party all around here in the Kannauj party office. You can clearly see the workers, the members of SP are celebrating, and we'll take you inside the party office to show you, to get the sense what actually is happening after the candidature, because Kannauj party unit was waiting for this moment for Akhilesh Yadav in a way to accept Kannauj and come and file his nomination from here. You can clearly see a lot of Samajwadi Party members out here roaming around, and we'll also try to speak to some of them as well. You can clearly get the sense out here. I have been joined by Mr. Ram Govind Chaudhary ji. Sir, you are live on India Today. Ram Govind ji, please bataiye ki jo hai kitna bada din Kannauj ke liye aap log ye maan rahe hain. Jayant Chaudhary ne kaha ki bahut confusion hai tha party mein. Ab aakhirkar Akhilesh Yadav ko chuna hai. Confusion? Jayant Chaudhary, main aapse pehle bhi ji bataiye कि कन्नौज की हर जाति धर्म वर्ग और पार्टी के कार्यकर्ताओं लखनऊ पहुंच करके उन पर दबाव डाले कि आप ही को लड़ना है, इसलिए वो लड़ रहे हैं। लग रहा है इससे पार्टी का फायदा होगा? कन्नौज में ही नहीं होगा, पूरा प्रदेश में होगा, पूरा देश में होगा। मुकाबला अखिलेश बनाम सुब्रत का है या फिर अखिलेश बनाम मोदी का है? सुब्रत लड़ने वाले तो भाजपा को अपने में कुछ है ही नहीं है। नेता एक है कि वो लड़ रहा है मोदी, और दूसरी तरफ से लड़ रहे हैं अखिलेश यादव। यू जस्ट हर्ड दैट सीनियर पार्टी लीडर राम गोविंद चौधरी जी, एंड ही क्लियरली सेड दैट देयर इज नो कॉन्टेस्ट बिटवीन अखिलेश यादव एंड सुब्रत पाठक, बट द कॉम्पिटिशन, द कॉन्टेस्ट इज मोर बिटवीन प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया नरेंद्र मोदी एंड अखिलेश यादव। Also, one public address of Akhilesh Yadav will also happen right here. As you can see, a lot of members out here. पहले तेज प्रताप यादव का जब नाम हुआ तो मायूसी आपके खेमे में छा गई थी, अब क्या लहर है? नहीं, मायूसी कोई नहीं छाई थी, वो भी भैया के भतीजे थे और कन्नौज जानता है सैफई परिवार को। जो भी यहाँ आएगा वो विकास की बात करेगा। आज तो ऐसा लग रहा है कि 5 साल बाद ताले खुल रहे हैं। जनता अपने आप को ठगा जो महसूस करी, उसे लग रहा है हम स्वतंत्र हुए हैं। आज हमारा कन्हैया हमारे बीच आ रहा है, पूरा शहर पूरे लोकसभा दुल्हन की तरह सजा है। ऐतिहासिक जीत होगी, हो सकता है, हमें लग रहा है इस बार ग्रीन बुक में नाम माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का लिख जाएगा पासवान जी के बाद। सुब्रत पाठक कह रहे हैं कि जो है मुकाबला बराबरी का हुआ, वो उनका नाम लेके अपने नाम को बता रहे हैं। सुब्रत पाठक जी कौन है, क्या है, हम लोग जानते हैं ना। अखिलेश जी का नाम लेके अपना नाम को बड़ा बता रहे हैं, कुछ नहीं है, कहीं मुकाबला है ही नहीं। देश में मुकाबला हो रहा माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का और मोदी जी का। जयंत चौधरी ने कहा पार्टी में इतना कंफ्यूजन क्यों? जयंत चौधरी का कंफ्यूजन है,
जो 17-18 विधायकों वालों को जो राज्यसभा भेजा वो कह रहे कंफ्यूजन है, वो अपने यहाँ कंफ्यूजन देखे कितने लोग छोड़ छोड़ के जा रहे, उनके विधायक उनको छोड़ के जा रहे, जनता के बीच में वोट नहीं मांग रहा। कैराना में माननीय मुख्यमंत्री योगी जी की 4-4 सभाएं करा चुके कैराना जैसे क्षेत्र में चौधरी जैन साहब, तो आप उनकी क्या हालत होगी, उन्हें खुद महसूस हो रहा है सपा से गठबंधन तोड़ के कितनी बड़ी गलती की है। आई मस्ट टेल यू दैट ही इज वन पर्सन हु लेड द कन्नौज टीम टू विजिट अखिलेश यादव टू कन्विंस हिम फॉर दिस पर्टिकुलर टिकट। आप लोग लखनऊ भी गए थे अखिलेश यादव से मिलने, कन्विंस करने, उनको क्या बातचीत हुई थी, अब तो बताइए। कोई कन्विंस नहीं करना था, उनके तो दिल में कन्नौज बसता है, उनसे कोई एक कार्यकर्ता छोटा सा कहते भैया हमें बहुत दिक्कत है आप आ जाओ, वो तुरंत आ जाते हैं। ये तो चुनाव था, उन्होंने कहा चुनाव तो एक त्योहार होता है, चुनाव को लड़ना चाहिए, और कन्नौज तो उनकी कर्म भूमि है, नेताजी यहाँ के नेताओं को उनका हाथ पकड़ा के गए थे, हम भी बहुत छोटे थे। लेकिन दर्शक ये जानना चाहते हैं कि तेज प्रताप से अखिलेश यादव के कैंडिडेटचर शिफ्ट होने में क्या कहानी हुई, आप लोगों ने क्या एफर्ट यहाँ से किया? कोई एफर्ट नहीं कि हमने कि भैया आप आ जाएंगे तो सोने पे सुहागा, और तेजू भैया आए तो भी सुहागा है, हम लोगों को कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपके आने से एक जीत का जो मार्जिन बहुत बड़ा हो जाएगा, हम लोग कल्पना नहीं करते, हम लोग ज्योतिष नहीं है कि 400 पार कर जाएंगे, 300 पार कर जाएंगे, 500,000 से जीत जाएंगे, लेकिन एक जीत की जो वो है बहुत बड़ी लाइन खिंच गई है, लोग सोच नहीं सकते। आप 4 तारीख को जो आइएगा तो आप सोचेंगे कि हमने इतना तो सोचा ही नहीं था। कॉल मी यू हर्ड द कन्नौज यूनिट एज वेल, वी वर टॉकिंग अबाउट दैट दिस पर्टिकुलर यू वेंट टू लखनऊ टू कन्विंस अखिलेश यादव, नाउ यू कैन क्लियरली सेंस द इन अ वे व्हाट वी से द माहौल, the vibrance in party office, they are waiting for Akhilesh Yadav to file the nomination. Right, Samath in fact is reporting from Kannauj, he's getting voices from among the SP workers who wanted Akhilesh Yadav to contest from Kannauj, and Akhilesh Yadav has heard them, he will be filing his nomination today. Samath, we will be coming back to you later, but here's when Samath spoke with the BJP candidate from Kannauj, Subrat Pathak, listen in. कन्नौज आपके लिए बहुत अहम रहा है, 5 साल आपने एक सांसद के तौर पर यहाँ दिए हैं, चर्चा सपा से हुई, पहले तेज प्रताप आए, अब अखिलेश यादव का नाम कंफर्म हो गया है, वो भी आज ही नामांकन करेंगे। देखो हमने समर जी आपसे मेरी बात जब हुई थी तो मैंने आपसे कहा था कि समाजवादी पार्टी अगर अखिलेश यादव कन्नौज से नहीं लड़ेंगे तो समाजवादी पार्टी का अस्तित्व ही नहीं बचेगा, तो समाजवादी पार्टी को बचाना है तो अखिलेश जी को आना ही पड़ेगा। और देखो हार जीत कुछ भी हो लेकिन कम से कम लड़ाई तो बराबर की हो। कन्नौज मैसेज देने जा रहा है, उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े सांप्रदायिक आतंकवाद माफियाओं के समर्थक चेहरे को हराने का आरोप लगा रहा है। नहीं अच्छा है नहीं क्या, अभी बताओ अखिलेश यादव एक माफिया के घर, दुर्दांत माफिया जिसने न जाने कितनी बहनों के माथे से सिंदूर पोंछ दिया, न जाने कितनी माओं की कोख उजाड़ दी, न जाने कितने बच्चों को अनाथ कर दिया, और जो देश विरोधी गतिविधियों में भी लिप्त रहा, एक ऐसा दुर्दांत माफिया जिसकी मृत्यु होती है हार्ट अटैक से होती है, और उसके दरवाजे पर उसकी कब्र पर फातिया पढ़ने अखिलेश यादव पहुंच जाते हैं, श्रद्धांजलि देने पहुंच जाते हैं। कन्नौज का चुनाव भी हिंदू बनाम मुसलमान हो गया? नहीं नहीं देखो हिंदू बनाम मुसलमान का विषय कतई नहीं है, ये सोच का विषय है, जो आतंकी माफियाओं की सरपरस्ती वाली सोच, देखो जिसके दिमाग में आज यह है, आप एक बात बताओ, आप घर जाओगे न घर है न जमीन है न मकान है न दुकान है, खाने को 2 टाइम रोटी नहीं लेकिन बच्चे 12 हैं, 7-8 साल शादी के हुए, 12-12, 14-14 बच्चे हुए, आखिर किस सोच के साथ ये हो रहे हैं? इस सोच के साथ हो रहे हैं कि इनकी सरपरस्ती की सरकार जिस दिन आ जाएगी, सरकार इनके माफिक होगी, तो ये सामने वाले घर में जिसमें 2 ही बच्चे हैं उस घर के ऊपर कब्जा कर लेंगे, उसकी संपत्ति के ऊपर कब्जा कर लेंगे।